तो गाइस तो अभी हम लोग आए हुए हैं भाई को लेके डॉक्टर के यहाँ, जो कि उनको लग रहा था सर्दी खांसी। तो फिलहाल तो वो भी अंदर में घुसा हुआ है, आप देख सकते हो। ये है, क्या लग रहा है भाई आपको? सर्दी खांसी हाल में भाई तो फुल स्मार्ट। वो चले गए देखो इंजेक्शन लगवाने के लिए। चल ये है हॉस्पिटल, छोटा हॉस्पिटल है, गवर्नमेंट है। ये देख रहे हो पार्ट, दादाजी हेलो बोल रहे हैं। इंजेक्शन लगवाने के बाद भाई का हालत देख सकते हो आप। बहुत दर्द हो रहा है भाई। अब ठीक लगा क्या सर्दी? ऐसे तो नहीं होता है। सूजी दिला दिया, बहुत खतरा। खत्म, बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया। तो इधर अभी मैच देखने के लिए और जाने वाले हैं। इधर क्रिकेट चल रही है, देख रहे हो उधर धोनी खड़ा हुआ है। Hey y'all, come look at this. ये बॉलिंग कर रहे हैं हार्दिक पांड्या। बॉल भी नहीं मिल रहा है उसको। ये देखो इधर आगे हार्दिक पांड्या। ये मैं तो कुछ और ही समझ रहा था। बॉल कहाँ नहीं तो कहाँ जा रहा है उसका। ये हम लोग फेमस होटल में हैं और ये है भाई नाश्ता करने के लिए, और ये अंकल दे रहे हैं हम लोग को समोसा भी। खाने के बाद भाई का दर्द अभी तक कम ही नहीं हुआ है, और मैं तो कुछ है ही नहीं, बस अच्छा लग रहा है। समोसा में कम होगा रे, होगा ना, खाली पेट आए थे तो होगा ही कम। मिला है भावेश भाई। ऐसे तो नहीं होता है। और कल क्या मंगाए थे आपके पास से? चिकन। भाई से चिकन मंगाया था लेकिन वो लाया नहीं, और सोया था। कहाँ गए थे? और कुछ दिनों मैं गया था थोड़ा कुछ दिन के बाहर। अच्छा, नरदहा गए थे। अरे वो अपना भाई बैठा हुआ है। सब बढ़िया। अरे हम लोग घर में, और भाई भी मेडिसिन ले रहे हैं, वो भी बिना नहाए खाए। है कि नहीं? इसका पानी आ रही